Subscribe our channel for daily technology and smartphone videos. नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रचित और आप सबका स्वागत है यूट्यूब के एक फ्रेश एपिसोड में। और आज हम लोग करेंगे Asus ZenFone 5Z की अनबॉक्सिंग और फर्स्ट लुक का वीडियो। और एक्चुअली ये फ़ोन मुझे अभी मिल गया है, जो कि 4 तारीख को लॉन्च हो गया था फ्लिपकार्ट पे। और हालांकि ये कहा जाता है कि स्नैपड्रैगन 845 वाला OnePlus 6 का कॉम्पिटिटर फ़ोन है और 3000 डिस्काउंट भी आपको मिल जाएगा अगर आप ICICI क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड से इसको परचेस करोगे। तो इसकी फाइनल वैल्यू आपको हो जाएगी लगभग 27,000 अप्रोक्सीमेटली 26,999। और अगर आपको फुल प्रोटेक्शन प्लान लेना है तो वो भी आप 500 रुपीज़ में ले सकते हैं, जिसमें आपको स्क्रीन रिप्लेसमेंट या कोई भी अगर आपका हार्डवेयर फेल्यूर रहेगा उसकी 1 साल के रिप्लेसमेंट की गारंटी मिलती है। और अगर रिप्लेस नहीं हुआ तो आपको पूरा फ़ोन एक्सचेंज करके मिल जाता है, जो कि 500 रुपीज़ में उसका प्रोटेक्शन प्लान मिल जाता है। तो हालांकि मैंने तो वो प्रोटेक्शन प्लान नहीं लिया, तो 27,000 को मुझे ये जो फ़ोन है वो पड़ा। और 27,000 काफ़ी अच्छी प्राइस है अगर हम लोग बात करते हैं फ्लैगशिप फ़ोन की, जो कि OnePlus 6 के कंपटीशन में रहेगा। हालांकि जब भी हमने OnePlus 6 लिया था वो 35,000 में था, अभी तो 2,000 का डिस्काउंट उसमें मिल रहा है, तो लगभग फिर भी 6,000 का उसमें डिफरेंस आ ही जाता है दोनों के प्राइस रेंज में। दोस्तों आज हम इसके अनबॉक्सिंग कर लेते हैं और फिर देख लेते हैं कि ये OnePlus 6 को टक्कर दे पाएगा या फिर नहीं दे पाएगा। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना, और आपका कोई भी सुझाव रहेगा वो कमेंट सेक्शन में जरूर डाल देना। सो विदाउट एनी फर्दर डिले लेट्स गेट स्टार्टेड। तो दोस्तों ये ZenFone 5Z का बॉक्स है और काफ़ी हेवी है, और इधर लिखा हुआ है वी लव फोटोज़। दैट मीन ये कैमरा सेंट्रिक फ़ोन होने वाला है, तो काफ़ी मज़ा आएगा इसका कैमरा टेस्टिंग करने के लिए। और इसके अलावा कुछ स्पेसिफिकेशन या इधर ऐसा कुछ लिखा नहीं है, सिर्फ स्नैपड्रैगन 845 लिखा है, AI पावर ड्यूअल कैमरा और 90% स्क्रीन टू बॉडी रेशो। काफ़ी मज़ा आ जाएगा इसका कैमरा टेस्ट करने के लिए। तो फटाफट इसको ओपन कर लेते हैं। ये रहा अनबॉक्सिंग टूल। ZenFone 5Z वी लव फोटोज़। वाओ, इसमें कुछ मैनुअल्स है और सिम इजेक्टर टूल है, और ये ट्रांसपेरेंट TPU केस है जो कि आजकल सभी स्मार्टफोन के साथ मिलती है। और अच्छी बात है कि सभी स्मार्टफोन्स ये देते हैं, तो इससे कम से कम जिनको अगर नई प्रोटेक्टिव केस चाहिए अलग, उनका खर्चा तो बच जाता है। ये फ़ोन है, इसमें हम लोग बाद में आ जाते हैं फ़ोन के साथ। और इसमें क्या क्या दिया है देख लेते हैं। और ये नॉर्मल टाइप C इन ईयर टाइप ईयरफोन्स है, और एक चार्जर काफ़ी अलग सा दिया गया है इसमें, जैसे कि आप देख सकते हो। मतलब इसको कभी भी किधर भी इंटरनेशनली यूज़ कर सकते हो। इसे लगाते हैं, काफ़ी बड़ा हो जाता है। इसकी रेटिंग हम लोग देख लेते हैं एक बार। रेटिंग तो बहुत ही स्मॉल वर्ड्स में दिया हुआ है। और 9 वोल्ट 2 एम्पियर फास्ट चार्जर है। इसके अलावा इसमें कुछ नहीं है, बस इतना सही है। चलो एटलीस्ट ईयरफोन्स तो दे दिए, अच्छी बात है। ऑनर तो ईयरफोन्स भी नहीं देता, OnePlus भी ईयरफोन नहीं दे देते। तो अभी हम लोग फ़ोन के पास जा जाते हैं और देखते हैं क्या सीन है फ़ोन का। ये रहा फर्स्ट लुक, काफ़ी इम्प्रेसिव फर्स्ट लुक है। और ये इसका मेटल, ये एक्चुअली मेटालिक है साइड से, और ग्लास बैग है। फिंगरप्रिंट मैग्नेट ज़रूर है, लेकिन इसका डिज़ाइन काफ़ी अच्छा है। इसको फटाफट से बूट कर देता हूँ। ये बूट होता है तब तक फिजिकल ओवरव्यू ले लेते हैं। इधर इधर हाइब्रिड सिम स्लॉट आता है, जिसमें आप माइक्रो SD कार्ड डाल सकते हो या 2 नैनो सिम कार्ड डाल सकते हो। इधर USB टाइप C चार्जर आता है, हेडफोन जैक आता है। अच्छी बात है, हेडफोन जैक दे दिया उन्होंने। ये स्पीकर का वेंट है, ड्यूअल स्पीकर है। एक स्पीकर इधर भी आ जाता है ईयरफोन के इधर, और इस तरफ आपको पावर बटन और वॉल्यूम ऑन ऑफ बटन मिल जाएंगे। इस तरफ आपको एक सेकेंडरी नॉइज़ कैंसलेशन माइक मिल जाएगा। अगर कैमरा की बात करते हैं तो ये कैमरा 12 मेगापिक्सल 1.8 है, और सेकंड कैमरा है वाइड एंगल 8 मेगापिक्सल का कैमरा है, जो कि LG V30 जैसा दिया है उन्होंने। और स्क्रीन तो IPS LCD स्क्रीन है, लेकिन फर्स्ट इंप्रेशन ही काफ़ी अच्छा है स्क्रीन का। एमोलेड स्क्रीन जैसी काफ़ी लग्जरी। तो मुझे लगा IPS स्क्रीन मतलब Nokia 7 जैसी स्क्रीन रहेगी, लेकिन नहीं है, Nokia 7 से भी काफ़ी अच्छी स्क्रीन है।
तो दोस्तों मैंने फटाफट सेटअप कंप्लीट कर दिया और आपको इसमें 100 GB का प्रमोशनल गूगल ड्राइव पे मिल जाता है स्पेस और एसयूस के साथ रजिस्टर करने के बाद। और पहली बात मैं आपको बोल, स्क्रीन की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। मुझे पहले लगा था कि ये शायद एलसीडी स्क्रीन है तो अच्छी नहीं होगी, लेकिन ये एज गुड एज वन प्लस की जैसी स्क्रीन लग रही है। और इसमें कुछ प्री डिफ़ॉल्ट एप्लीकेशन भी इंस्टॉल करके आ जाते हैं, जैसे कि गूगल्स के एप्लीकेशन है और इसके अलावा एसयूस के खुद के कुछ एप्लीकेशन है। और सेटिंग्स में जाके एक बार हम लोग देख लेते हैं कौन से वर्जन पे ये वर्क होता है। और 8.0.0 पे ये अभी तक चालू है एंड्रॉयड वर्जन, तो इसको 8.1 भी जल्दी ही मिल जाएगा। सिक्योरिटी पैच लेवल स्टिल अप्रैल 2018 पे है, लेकिन मुझे अभी एक सॉफ्टवेयर अपडेट आ गया है, तो शायद वही सॉफ्टवेयर अपडेट हो सकता है। जैसे कि आप देख सकते हो ये सॉफ्टवेयर अपडेट है 346 MB का, तो शायद वो वही सॉफ्टवेयर अपडेट हो सकता है। और काफ़ी फ्लुएंट फ़ोन है और स्नैपड्रैगन 845 तो स्पीड तो अच्छा होगा ही। और मेन चीज़ है वो 27,000 में मिल रहा है, ये काफ़ी अच्छी बात है मतलब। और काफ़ी लाइट वेट है। अगर मैं वन प्लस 6 के साथ कंपेयर करता हूँ तो वन प्लस 6 काफ़ी हैवी लगता है इसके सामने, क्योंकि मैं वन प्लस 6 ऑलमोस्ट 1 महीने से यूज़ कर रहा हूँ, तो काफ़ी हैवी है। लेकिन ये जो फ़ोन है एसुस का वो काफ़ी लाइट वेट है। ऐसा मतलब लगता नहीं है कि ये पूरे ग्लास से बना हुआ है, तो ये एक अच्छी बात की है एसुस ने। और इसके अलावा अगर हम लोग कैमरा में जाते हैं तो फिर देखते हैं कि कैसा है कैमरा। फ़ोटो क्लिक कर लेते हैं। शटर स्पीड तो अच्छी है और आप देख सकते हो डिटेलिंग भी काफ़ी अच्छी आ रही है फ़ोटो में। ये हमारे बच्चे के खिलौने। तो इसका कैमरा मैं एक्सप्लिसिटली टेस्ट करूँगा, वन प्लस 6 के साथ कंपेयर करूँगा, सभी के साथ कंपेयर करूँगा। और जितना उन्होंने किया है पब्लिसिटी वी लव फोटोज़, तो हम लोग भी देखते हैं यार कि फ़ोटो में कैसा काम करता है मतलब इसके लिए। और इसके अलावा अगर हम लोग बात करते हैं क्विक टॉगल सेटिंग्स की, तो ये कुछ ऐसे दिखता है। सैमसंग जैसा ही इसका लॉन्चर है, जेन यूआई का लॉन्चर जिसको बोला जाता है, तो काफ़ी अच्छा लॉन्चर है ये। मतलब अभी मुझे सैमसंग का भी लॉन्चर अच्छा लगता है, तो ये लॉन्चर भी काफ़ी अच्छा है। और ये जो क्विक आपके ऐप्स है, जो आप एप्लीकेशन हर बार यूज़ करते हो, वो आपके एप्लीकेशन इसमें आ जाते हैं क्विक टॉगल बार में, तो आप वहाँ से इसको एक्सेस कर सकते हो। और इसके अलावा आपको एक अच्छी बात है कि 100 GB का डेटा गूगल ड्राइव पे मिल जाता है। ये एक अच्छी बात है, क्योंकि वो 15 GB का जो डेटा रहता है वो फटाक से ख़त्म हो जाता है अगर हम लोग गूगल ड्राइव पे कुछ फ़ोटोज़ सेव करते हैं तो ये एक अच्छी चीज़ है कि इसमें हमको 100 GB का प्रमोशनल स्पेस मिलता है। हालांकि सभी एसूस के फ़ोन के साथ मिलता है, सिर्फ 5G के साथ मिलता है ऐसा नहीं है। मुझे एसूस के मैक्स प्रो M1 लिया था, तभी भी मुझे ये पर्टिकुलर मिल गया था। तो मैं इसका कैमरा टेस्ट करूंगा, बैटरी लाइफ टेस्ट करूंगा और इसका रिव्यू मैं आपको जल्दी ही दे दूंगा, ताकि अगर आपको खरीदना हो तो आप इसको खरीद सकते हो। लेकिन अगर मेरा फर्स्ट इंप्रेशन आप मुझे पूछोगे तो काफ़ी अच्छा फ़ोन है। और थोड़ा फिंगरप्रिंट मैग्नेट ज़रूर है, लेकिन इसमें हम लोग केस लगा सकते हैं। लेकिन अगर आपको 27,000 में मिल सकता है तो काफ़ी अच्छी बात है, क्योंकि आज की तारीख में नोकिया 7 प्लस भी आपको लगभग 25-26,000 तक मिल जाता है। तो मैं आपको बोलूँगा कि नोकिया 7 प्लस से बेटर ये एसूस का 5Z हो सकता है, क्योंकि इसमें स्नैपड्रैगन का 845 प्रोसेसर और सभी फ्लैगशिप टाइप के इसके स्पेसिफिकेशंस है। तो जो लोग नोकिया 7 प्लस लेना चाहते हैं वो थोड़ा वेट करें, अभी आपको मिल जाएगा ICICI क्रेडिट कार्ड पे 27,000 पे। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही था। मिलते हैं अगले वीडियो में। टिल देन थैंक यू वेरी मच एंड सी यू सून।